तो भाई रात को इस कुत्ते का एक्सीडेंट हो गया था। हमें नहीं पता कि ड्राइवर की गलती थी किसकी गलती थी, मगर ड्राइवर को इसका उसी टाइम इलाज करवाना चाहिए था, मगर ड्राइवर उसको उसी हालत में छोड़ गया और अकड़ के मर गया। इसके जबड़े पे गाड़ी चढ़ी है, मगर यहाँ के लोगों ने उसको लात मारे कूड़े में पटक दिया था। रात भर से ये कुत्ता और उसकी माँ बहुत परेशान है, रात भर से बहुत रो रहे हैं। मगर कोई बात नहीं, मेरे और मेरे दोस्त ने इसका अंतिम संस्कार करने की सोची, मगर एन वक्त इसकी माँ हमें जाने नहीं देनी थी और बहुत रो रही थी। हमारे आप सभी से यही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ किसी भी कुत्ते की या किसी भी जानवर दिखे ऐसी हालत में तो प्लीज़ आप उसकी मदद करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें कि लोगों को पता लगे।